तो दोस्तों, क्या आप भी अपने इंडियन बाइक्स ड्राइविंग 3D गेम में ट्रेन के ऊपर चढ़ते ही नीचे गिर जाते हो? जैसा कि आप देख सकते हो, जैसे ही मैं चलती ट्रेन के ऊपर खड़ा होता हूँ, मेरा कैरेक्टर तुरंत नीचे गिर जाता है। लेकिन दोस्तों, अब ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि गेम में एक ऐसा न्यू सीक्रेट चीट कोड ऐड हो चुका है, जिसे डायल करने के बाद आप ट्रेन के ऊपर फेविकोल की तरह चिपक जाओगे। चाहे ट्रेन कितनी भी तेज चले या कहीं भी जाए, आप उसके ऊपर खड़े होकर पूरी सिटी की सैर कर सकते हो और नीचे गिरने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन दोस्तों, ये जादुई चीट कोड अभी तक 99% लोगों को नहीं पता है। पर फिक्र मत करो, आपका SMG भाई आपके लिए ये कोड ढूंढ लाया है। तो दोस्तों, अगर आपको भी ट्रेन से नहीं गिरने वाला ये न्यू सीक्रेट चीट कोड चाहिए, तो बस एक छोटा सा काम करना होगा। सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक कर दो और हाँ, कमेंट में जाकर लिख दो ट्रेन। मैं तुरंत आपके कमेंट का रिप्लाई करके आपको वो सीक्रेट